clinical and applied anatomy of cerebellum. There's hardly much in this, but let's cover up this topic. It's lesions of cerebellar lesions of different parts of cerebellum. Look here, one thing we have to make a clear concept, like, you know, as I told you while I was teaching initial portion of the cerebellum, I told you that the cerebellar cortex is homotypic and the cerebral cortex is heterotypic. I told you this, remember, because there were 6 layers in the cerebral cortex. Histology of cerebrum and cerebellum has been taught to you, but the difference in amount of granular and pyramid cells and different types of cells, there is a difference in the different portion of the cerebrum. The cortex has is not same, so that's why it's called heterotypic. While in cerebellum, the cerebellar cortex has a similar pattern, and that is in 3 layers, and that's called the homotypic pattern. So here the purpose, what I'm telling is the site of lesion is not exactly very much involved, because it's not of concern. Basically, cerebellar dysfunction hoga. Ab jo hai isme jo classification tha wo wala yaad rakhna hai, wahi functional classification and the morphological classification. On that basis, you can explain the signs and symptoms. So cerebral dysfunction, agar in case if there is lesion of vermis, to vermis agar tumko itni baar bata chuke hain, vermis kahan aata hai? Median plane mein. Yaad aaya, median plane, median zone ka purpose kya tha? Maintaining the axial musculature. Axial musculature kharab hoga, there will be truncal ataxia. Simple si baat hai, truncal ataxia ho jayega. Theek hai. बाद में क्या है, निस्टैगमस भी हो सकता है. निस्टैगमस इज बिकॉज ऑफ कनेक्शंस ऑफ वर्मिस विद द लेबरिंथ. लाइक बताया था, द अनदर नेम फॉर दिस मीडियन पोर्शन इज बिकॉज इट्स प्रिमिटिव इन ओरिजिन, इट्स आल्सो कॉल्ड वेस्टिबुलो सेरेबलम, राइट? सो इट हैज वेस्टिबुलर कनेक्शंस, एंड वेस्टिबुलर कनेक्शंस बेसिकली हम न्यूक्लियस से रिलेट करते हैं. अदरवाइज डीप बिलो इट इज रीच कमिंग फ्रॉम द utricle, saccule, semicircular canals, right? And those are actually called labyrinthine. Like labyrinthine is internal ear. So because its connection is with the, because you know this vermis is also called as vestibulo cerebellar. So that means it's related to the internal ear. Internal ear mein koi bhi is tarah ki sir, not audible. Confidence and sort of emotional disturbances honge. Then anterior lobe lesion. When we talk about anterior, connected. Yes, sir. बीच में disconnect हो गया था. So anterior lobe की जब बात आती है, तो anterior lobe में हम किसको paleo cerebellum की बात करते हैं. On anterior lobe में remember on the two side there were this lower limbs, right? So that means anterior lobe की लोग बात करेंगे तो हम spino cerebellum यानी spinal cord के connections पे ध्यान देंगे, lower limbs पे ध्यान देंगे, right? तो उस हिसाब से क्या हो जाएगा, gait ataxia. Anterior lobe lesion means gait ataxia. और gait ataxia में क्या हो जाएगा, जो जो दो lower limbs हैं उनके जो coordinated movements हैं, that will get disturbed and the person will walk as if he is drunken. और जो drunken gait होता है वो कैसा होता है कि बंदा जब चलता है तो कभी left चला जा रहा है, फिर कभी right चला जा रहा है, कभी दाएं कभी बाएं चलता ही चला जा रहा है. I mean, if you trace his footprints, you will find that the footprints are not in a straight path. And that is called staggering gait, right? Staggering gait is the gait of a drunkard. और ये कब आएगा, anterior lobe lesion. That's called gait ataxia. Now, neocerebellar की जब बात करते हैं, that is the middle or the posterior lobe. The bulk of this lobe is
यू नो एक्सेप्ट द नीचे की तरफ अंदर वर्मिस का कौन सा पोर्शन था, पिरामिड एंड ओवला, एक्सेप्ट दोस पोर्शन द रिमेनिंग ऑफ द मिडिल लोब इज नियो सेरिबेलम, एंड इफ यू सी द फंक्शनल क्लासिफिकेशन इट वी कंसिडर इज द लेटरल जोन, और इस जोन में हमने क्या बताया था, फुल कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट ऑफ द बॉडी होगा, प्रोग्रामिंग प्लानिंग के साथ में टाइमिंग को लेकर के होगा, एंड यू नो जो मूवमेंट्स हैं वो हमारे पर्पसफुल स्किल्ड वॉलेंट्री एंड स्मूथ मूवमेंट्स होंगे। अब इनको लिजन में कंसिडर कर लेते हैं, लिजन में क्या होगा, इन कोऑर्डिनेशन ऑफ वॉलेंट्री मूवमेंट्स ऑफ अपर लिम्स, राइट, क्योंकि इसमें हमने जब भी न्यो सेरेबेलम पढ़ाया था मैंने बताया था कि एक्वेटिक से टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल से फिर हम आए न्यो पे एप्स एंड चिंपैंजीज आए, और उनमें हमने बताया था ये सब डिजिटल मूवमेंट्स को याद रखना, पीलिंग बनाना एंड यू नो ओपनिंग पीनट्स, यूजिंग मोबाइल, ये सारी चीजें जब अपर लिम की डिजिट से रिलेटेड है ना, न्यो सेरेबेलम के एडवांस मूवमेंट्स, सो इन कोऑर्डिनेशन ऑफ द वॉलेंट्री मूवमेंट्स ऑफ अपर लिम्स, ठीक है। तो अब जब अपर लिम्स के जो हमारे डिजिट्स के जो मूवमेंट्स हैं वो डिस्टर्ब होएंगे, दैट विल रिजल्ट इन इंटेंशनल ट्रिमर्स, एक्शन ट्रिमर्स। इसका मतलब ये कैसा हो गया कि इफ यू आर रेस्टिंग योर हैंड ऑन अ टेबल, ऑन अ सोफा, ऑन द आर्म रेस्ट, तो हैंड्स बिल्कुल शांत रखे हुए, देयर इज नो प्रॉब्लम, बट एज यू प्लान टू पिक अप अ पेन एंड स्टार्ट राइटिंग, right, so you will find your writing gets disturbed because your hand are shaking. Like if you plan to pick up a teacup or a glass of water, so you will find when you bringing the teacup with your hand and you bringing it closer to your mouth, there might be spilling of tea from the cup because your hands are shaking. So this is called intentional or action tremors, okay. एंड दूसरा एग्जाम्पल ये ओवरशूट मूवमेंट्स, ओवरशूट मूवमेंट्स का मतलब ये होता है कि लाइक यू नो यू हैव बीन सर्व्ड विद अ कप ऑफ टी एंड यू प्लान यू मूव योर हैंड टुवर्ड्स द कप ऑफ टी टू कैच होल्ड ऑफ इट, राइट, तो यू फाइंड योर हैंड हैज मूव्ड बियॉन्ड दैट कप, सडनली यू फाइंड व्हेन यू अप्रोचिंग योर हैंड विद द कप ऑफ टी एंड योर हैंड बियॉन्ड द कप, एंड दैट इज कॉल्ड ओवरशूट मूवमेंट्स, राइट, यानी कि जो प्लान कॉर्ड, इसीलिए तो सेरिबेलम का यही तो पर्पस था ना, ये सारे एक्शन तो यू नो कॉर्टिको स्पाइनल ट्रैक्ट हैं, एक्स्ट्रा पिरामिडल ट्रैक्ट्स हैं, देयर ऑल दिस ट्रैक्ट कंट्रोल्ड बाय द सेरिब्रल हेमिस्फीयर। सेरिबेलम कर क्या रहा था, सेरिबेलम उन्हीं मूवमेंट्स को स्मूथन कर रहा था, अप्रोप्रिएट कर रहा था, ताकि इसके जो इनहिबिटरी एग्जैजरेटेड इंपल्सेस हैं उनको शांत कर दें। दैट वॉज लाइक यू नो वो जो इनहिबिटरी रिस्पॉन्सेज थे ओवरशूट वाले वो सेरिबेलम कर रहा था, बट बिकॉज ऑफ लिजन ऑफ सेरेबेलम दीज विल बिकम प्रोमिनेंट। सो ओवरशूट मूवमेंट के ये एग्जाम्पल मैंने तुमको बताया, ये याद रखना। देन स्पीच ऑल्सो इज बिकमिंग डिफेक्टिव। अब स्पीच में क्या हो जाएगा, क्योंकि देखो फोनेशन, वेन यू नो फोनेशन इज द वॉइस दैट कम्स आउट, एंड ये वॉइस जो हमारी आ रही है इसमें स्केलेटल मसल्स ऑफ द चेस्ट वॉल भी रिलेटेड है, right? If you are inhaling, if you take a deep inhale, उसके साथ साथ बात कर रहे हैं, another person can feel you are like inhaling. You know, phone पे भी लोग समझ जाते हैं कि you know तबियत खराब है बात करने से, phonation से ही तो समझ जाते हैं ना कि तबियत खराब है तुम्हारी, कैसे मतलब you know आवाज से पता चल जाता है। So phonation is actually this muscles of the chest wall which are bringing in respiration. ये इसकी वजह से भी phonation disturb हो सकता है। And articulation is a different, articulation मतलब उच्चारण, articulation is pronunciation, right? So articulation में what we use is the lips muscles, the tongue muscles and the soft palate. ये muscles जो हैं ये सब ब्रिंकल आर्चेस की भी मसल्स हैं, तो ये हैं तो स्केलेटल वॉलेंट्री मसल्स हैं, सो इनका डिसआर्टिकुलेशन हो जाएगा, इनकोऑर्डिनेशन हो जाएगा, तो देयर माइट बी पर्सन विल हैव दिस स्लरी स्पीच। सो बोथ फोनेशन एंड आर्टिकुलेशन में बी डिस्टर्ब। देयर इज दिस यू नो सिंड्रोम एसोसिएटेड नाउ कलेक्टिवली विद ऑल दी साइन सिम्टम्स, वी कॉल इट एज सेरिबेलर cognitive affective syndrome, cerebellar cognitive affective syndrome, CCAS, okay, and this is called Schmamann's syndrome. I don't know how to pronunciate it,
मे बी यू ट्राइड योर सेल्फ, शमाहमन सिंड्रोम, यू मैन सर्च इट ऑन द वेब द प्रोनाउंसिएशन, शमाहमन सिंड्रोम। ओके एक्चुअली यू नो हम जब पढ़ते जा रहे हैं ना तो होता क्या है, फिर बाद में स्टूडेंट जब बिल्कुल परेशान हो जाते हैं, एग्जाम आ जाता है, ये सोचते हैं क्या क्या इतनी सब चीजें पढ़ी हैं, डीजरीन पढ़ा है, वोलेनबर्ग पढ़ा है, और वो कौन कौन मिलर्ड कुबलर पढ़ लिया, और पता नहीं कितने सिंड्रोम पढ़ लिए, कहाँ पे कौन था, सब कन्फ्यूजन सा होने लगता है। क्योंकि ये जो ब्रेन स्टेम लीजन्स हैं ये नेम्ड लीजन्स हैं मोस्ट ऑफ देम, तो ये नेम्ड लीजन्स जो हैं ये MCQs बहुत आते हैं। सो व्हाई नॉट लाइक यू नो थोड़ा सा टाइम लेके एक बार फास्ट रिविजन कर लेते हैं। मेडुला की बात करें, अगर हम मेडुला पे, देयर वाज अ मीडियन लीजन एंड दैट वाज कॉल्ड डीजेरिन सिंड्रोम। मेडुला में लेटरल लीजन होता है तो उसको क्या कहते हैं, वोलेनबर्ग सिंड्रोम, याद आ गया। अब पॉन्स की बात कर लें, पॉन्स में अगर मीडियन लीजन होता है तो उसको क्या कहते हैं, मिलर्ड गुबलर सिंड्रोम, राइट। एंड लेटरल होता है तो लेटरल विल बी बिकॉज ऑफ दिस अकॉस्टिक न्यूरोमा, एंड यू नो वो जो एंगल बनता है पॉन्टो सेरिबेलर एंगल, वो उसमें अकॉस्टिक न्यूरोमा हो जाता है। देन इफ यू मूव अबव ऊपर आते हैं तो मिड ब्रेन में चार लीजन्स होते हैं। मिड ब्रेन में अगर मीडियन लीजन होता है, जैसे जिसमें क्रस सेरिब्राई होता है एंड ये ऑक्युलो मोटर नर्व इन्वॉल्व होती है, तो दैट इज कॉल्ड वेबर सिंड्रोम। और मिड ब्रेन का अगर टेक्टम इन्वॉल्व होता है, दैट इज कॉल्ड बेनेडिक्ट सिंड्रोम। अपर मिड ब्रेन में पीछे क्या होता है, सुपीरियर कॉलिकुलस, राइट। सुपीरियर कॉलिकुलस इन्वॉल्व होता है तो क्या कहते हैं, पेरिनॉट सिंड्रोम। एंड फिर क्या होता है, मिड ब्रेन में एक प्रीटेक्टल न्यूक्लियस होता है, प्रीटेक्टल न्यूक्लियस इन्वॉल्व होता है, तो उसकी वजह से क्या होता है, आर्कल रॉबर्टसन प्यूपल। तो जितनी नेम्ड चीजें उसको थोड़ा सा ठहर करके एक बार रिवाइज कर लिया करो तो चीजें सेटल्ड रहती हैं दिमाग में। एंड अब हम सेरिबेलम की बात करेंगे, तो सेरिबेलम पे ये वाला बेटर वर्ड है क्योंकि दो मेजर फंक्शंस थे, कॉग्निटिव एंड इफेक्टिव, तो सेरिबेलर कॉग्निटिव इफेक्टिव सिंड्रोम के नाम से इट इज इजी टू रिमेंबर। ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है लेकिन आई थिंक इफ यू विल फेस इट अक्रॉस योर चॉइसेस एटलीस्ट वहां पे याद आ जाएगा कि बहुत टफ है इसको प्रोनाउंसिएशन करना मेरे से, तो शमाहमन सिंड्रोम। एनीवेज सो अब इसके बारे में होता क्या है, जल्दी से पढ़ लेते हैं। ड्यू टू थ्रोम्बोसिस, लाइक देयर वाज सिक्स आर्टरीज, सो ड्यू टू थ्रोम्बोसिस ऑफ वन ऑफ द सिक्स आर्टरीज सप्लाइंग द सेरिबेलम, इट कैन हैपन सेरिबेलर कॉग्निटिव अफेक्टिव सिंड्रोम। पेशेंट प्रेजेंट्स विद, अब पेशेंट प्रेजेंट क्या करेगा, देखो ये दो चीजों पे ध्यान रखना है, कॉग्निटिव एंड अफेक्टिव। कॉग्निटिव का मतलब होता है द नॉलेज बेस्ड एंड द स्किल, यू नो नॉलेज एंड ये क्या कहते हैं इसको, लर्निंग एबिलिटीज को कहते हैं कॉग्निटिव, ठीक है। एंड एफेक्टिव इज इमोशनल एस्पेक्ट्स को लेके एफेक्टिव कहते हैं। सो अब जाहिर सी बात है कि हम यहां इसको ध्यान रख के रखेंगे तो पेशेंट प्रेजेंट्स विद इन, अगर कॉग्निटिव डिसफंक्शन हो गया है तो ही विल बी इनअटेंटिव, इनअटेंटिव होगा। ग्रामेटिकल एरर्स इन स्पीच आने लगेगी, मतलब क्या है कि वो बोल क्या रहा है उसको खुद नहीं समझ में आ रहा है, यू नो जो ग्रामर पढ़ाई जाती है ना, पंक्चुएशन, वो जो स्टॉप, जो प्राइमरी एजुकेशन जो होती है, वो ग्रामर ग्रामेटिकल एरर्स आने लगेंगे। एंड फिर यू हैव अ पैची मेमोरी लॉस। पैची मेमोरी लॉस का मतलब ये हो गया कि कुछ भूल गए कुछ याद रहा, तो दैट इज पैची मेमोरी लॉस। डलिंग ऑफ इमोशनल रिस्पॉन्स, ये भी मैंने था एफेक्टिव भी इन्वॉल्वमेंट होगा, तो डलिंग ऑफ इमोशनल रिस्पॉन्स, जो वार्म रिलेशंस बनाने के लोगों में चाहत होती है वो इमोशनल से एपैथी हो जाएगी, मतलब यू नो यू फील इनडिफरेंट, हार्डली मैटर्स, लाइक यू नो सिटिंग बैक एंड होम, जैसे कहते हैं इंट्रोवर्ट बनने लगेगा बंदा। तो डलिंग ऑफ इमोशनल रिस्पॉन्सेज भी फीलिंग, ये भी चीज दिखाई पड़ेगी। सो इन शॉर्ट यू नो कॉग्निटिव एंड एफेक्टिव, इन दोनों के हमें साइन सिम्टम्स मिलेंगे। अब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं, इसको करेक्टराइज कैसे कर लेते हैं। मस्कुलर हाइपोटोनिया, भाई पूरे का पूरा सेरेबलम जो है मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम को तो मेनली कंट्रोल कर रहा है ना, तो मसल्स का हाइपोटोनिया। इंटेंशनल ट्रिमर्स, दैट आई ऑलरेडी टोल्ड यू, ये लेकिन कब हो रहा था, जब हम लेटरल या इंटरमीडिएट जोन की बात करेंगे, क्योंकि इंटरमीडिएट जोन में भी यू नो डिजिट्स थी इन्वॉल्व और लेटरल में एज अ पूरा लिम्स इन्वॉल्व थी। सो इंटेंशनल ट्रिमर्स जो होता है ये
या तो हम वहां पे बात करें मॉर्फोलॉजिकल में नियो सेरिबेलम की, तो इन दैट केस देर इज इंटेंशनल ट्रिमर्स, और इंटेंशनल ट्रिमर्स अभी तो मैं इतने सारे एग्जाम्पल बता दिए हैं, व्हेन यू प्लान आउट टू वर्क, यू प्लान आउट टू राइट, तो हाथ में यू नो वाइब्रेशन से आने लगते हैं, कांपने लगते हैं हाथ, दैट इज कॉल्ड ट्रिमर्स। क्योंकि इसमें सिनर्जिस्टिक, एंटागोनिस्टिक, एगोनिस्टिक मसल सबको कंट्रोल करना होता है, या इनकोऑर्डिनेशन होता है, तो ट्रिमर्स हो जाते हैं। अब ये टेस्ट कैसे करेंगे? इसके लिए टेस्ट ये हो जाता है कि जो बंदा है, सब्जेक्ट है, आस्क हिम टू यू नो पॉइंट हिज इंडेक्स फिंगर अ फीट अवे फ्रॉम हिज नोज एंड ब्रिंग हिज इंडेक्स फिंगर फ्रॉम एंड अप्रोच टूवर्ड्स दिस एंड टच हिज टिप ऑफ हिज नोज विद हिज ओन हैंड एंड bring it bring the tip of the finger you know close to the tip of the nose and touch the tip of the nose and bring your hand I mean ask him to take it away again at a distance of 1 feet and again bring it close to ask him to repeat this you know action few times to see his you know actions intentional tremors usme hai ki nahi ye cheez check karne ke liye dusra cheez hai lower limbs mein isko kaise check kar sakte hain ask him to lie down supine and ask him to touch the knee joint with his heel of the opposite leg. तो opposite leg को वो उठा के जो उसकी let's say कि right leg की heel से अपने left leg की knee joint को touch करेगा, पटेला को, knee cap को touch करे। फिर उसके बाद repeat this thing with the opposite limb यानी left limb के heel से right leg के knee joint को या पटेला को touch करे। So that is the heel knee test. ओके अब एक और ये इंपॉर्टेंट चीज है, एडाइडोकोकाइनेसिया। ये मैंने उस दिन भी बताया था शायद जब हम बढ़ा रहे थे ये या न्यू सेरिबेलम। तो न्यू सेरिबेलम एज यू नो इट्स रिलेटेड विद द डिजिट्स, और अगर हम फंक्शनल में बात करेंगे तो डिजिट्स के लिए देयर वाज इंटरमीडिएट जोन। तो डाइडोकोकाइनेसिया में क्या होगा कि इनएबिलिटी टू परफॉर्म रैपिड एंड रेगुलर ऑल्टरनेटिंग मूवमेंट्स, रैपिड एंड रेगुलर ऑल्टरनेटिंग मूवमेंट्स करने में वो समर्थ नहीं होगा। he will make mistakes while doing this repeated work. ठीक है, inability to perform rapid and regular alternating movements, क्योंकि learning abilities कम हो गई है इसमें। तो ये कैसे चेक करते हैं एडाइडोकोकाइनेसिया? इसमें क्या करेंगे? एम आई ऑडिबल? ध्यान सुन लिया करो, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि ज्यादा हो जा रहा है और फिर तुम लोग यू नो यू हैव टू बी यू नो अब तो टाइम हार्डली आई थिंक 1 month बचा है। वी आर लिसनिंग। हाँ, स्टे फोकस्ड ऑन, कीप लिसनिंग बिकॉज यू मेट नॉट गेट अनदर टाइम टू रिवाइज दिस, तो कीप फोकसिंग। ये एडाइडोकोकाइनेसिया में क्या करेंगे कि आस्क द सब्जेक्ट और टू यू नो प्लेस हिज लाइक लेफ्ट हैंड ऑन द टेबल विद इट्स पामर सरफेस ऑन द टेबल एंड स्प्रेड हिज डिजिट्स फैनिंग आउट डिजिट्स एंड प्लेस हिज लाइक यू नो लेफ्ट हैंड को वो टेबल पे रख दें और उससे यू नो फैन आउट द डिजिट्स, अबडक्ट करके सारी डिजिट्स को फैन आउट करके यू कैन प्लेस ask him to place his hand on the table. So when he is, you know, spread out or fan out its digits, there will be interdigital clefts created, right? And now ask him to, with the right hand, the index finger, with the tip of the index finger, the right hand, ask him to tap between the interdigital clefts from the radial to ulnar side, from ulnar to radial side, from radial to ulnar side, from ulnar to radial side, tapping in between the interdigital clefts one by one, right? Between the thumb and index, between index and middle, between middle and ring finger, between ring and little finger, then repeat it back. So, ye jo action hai, repeatedly jab wo tap karega digits ke beech mein, and this and, you know, repeat this thing, to you will find ki ye 2-4 baar karne ke baad nahi kar payega, you know. तो दिस एक्शन यू नो इज कॉल्ड एडाइडोकोकाइनेसिया। और
एक ऑप्शन वो भी है, हालांकि वो इतना अप्रिशिएटिंग नहीं है, बिकॉज यू माइट नॉट विल बी एबल एक्जी अप्रिशिएटेड, कि वो क्या है कि उससे यू कैन आस्क हिम टू फ्लेक्स हिज एल्बो एंड कीप रिपीटिंग प्रोनेशन एंड सुपिनेशन एवरी टाइम. सो प्रोनेशन सुपिनेशन बार बार करने में भी वो घबरा जाएगा, नहीं हो पा रहा होगा. सो दिस इज कॉल्ड इडाइडोकाइनेसिया. ये भी चीज, इससे क्या पता चल रहा है कि जो बंदा है उसमें रिपीटेड टास्क, जैसे हमारे बॉडी में ये होता है ना, ये जो हमने बताया था कि कॉग्निटिव फंक्शन है, दैट इट आल्सो हेल्प्स यू टू लर्न द रिपीटेड एक्शंस, तो वो लर्निंग एबिलिटी खत्म होती जा रही है उसमें. एंड निस्टैग्मस हम पहले ही बता चुके हैं, ये क्योंकि ये वेस्टिबुलर यानी कि इसे लेबरेंटाइन ऑर्गन से कनेक्टेड है, तो वहां से रिलेटेड है. फिर ये उसकी वजह से निस्टैग्मस भी हो सकता है, गिडीनेस डिजीनेक भी हो सकता है. एक और चीज है स्कैनिंग स्पीच, जैसे मैंने बताया था आर्टिकुलेशन इन स्पीच वगैरह में भी, फोनेशन में भी डिस्टर्बेंस होगा. स्कैनिंग स्पीच इज जर्की एंड एक्सप्लोसिव. अभी स्कैनिंग स्पीच क्या होता है, स्कैनिंग स्पीच मींस स्कैनिंग आई मूवमेंट्स की भी बात एक बार हम कर चुके हैं. स्कैनिंग स्पीच का मतलब ये कि सिंपल इज आस्क हिम टू रीड अ बुक लाइन बाय लाइन एंड दैट इज कॉल्ड स्कैनिंग. स्कैनिंग इज एक्चुअली विद योर आई मूवमेंट्स, यू नो यू मूविंग योर आईज फ्रॉम वन लाइन टू द अनदर लाइन, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, दैट वे. So that is called scanning. So अब scanning speech means he is reading the book. तो अब वो read करेगा line by line. So you will find he will not be easy in smooth. His reading will not be smooth and the pronunciation will also be disrupted. So that is jerky and explosive scanning speech. And no doubt to mention the last of all, last but not the least, ataxia is always related with any cerebellar dysfunction. So ataxia to hoga hi hoga, aur kahan ipsilateral ataxia hoga. Okay, so that was all about cerebellar cognitive affective syndrome, Shmahman syndrome. Okay, it's done.